अपने शहर विदिशा में विदिशा गोल्ड फार्म हाउस, सिरोही सोजत, गुजरी अलवरी, हंसा, जमुनापारी, हर तरह के ब्रीड हैं, जिसका पता है वाटर बकस रोड विदिशा, जिसके ओनर हैं शकील पठान। पूरी ले लेना। तेरा फोटो मत लेना, बना वाला बन रही बन रही नहीं बन रही, आगे चलो ना में डाल दे। बनाने क्या वो कलाकार होते बनाने वाले, इनका जो आते हुए तुम्हारे तरफ आते हुए बना उनके दूर से लोग आ रहे हैं। चल चलते फिरते रहो यार, बच्चों को भी देना, इसका फिर बाद में करा देना। चल रामनाथ हमें बांध दे, पकड़ो पकड़ो पकड़ो, नहीं बांध दिया, दूध पिला दिया। ये बकरी का लेना तो अपने काट पास से मत दो बिल्कुल। इतने पास हाँ बच्चे देखेंगे, बड़े बड़े देखना चाहिए यार जरा। देखो ना आप, जरा ऊंचा सा कर लो। हाँ ये आगा नहीं कर लो यार, आगा थोड़ा उठा के वो डाल दो। धान तो ले इसकी, तो आन मत देना, आमिर जाए ना तो नहीं बकरे काम पे हाँ चलती बना। जराटा एक तरफ फेंक नहीं ये ले लो, ये खाली है। ये खट्टी हो गई। अब साफ है, आ जाएगा अच्छी बनाओ, चलती फिरती बकरियां जहाँ जरा बड़ी बड़ी देखें। देखो जी आ रही है, बोल रहा है बच्चे जी। बच्चों को दूध पिला के बंद करी कर, जान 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 हमारे बच्चा लगे।
अरे यार देखो इनके यार इनके है बॉर्डर लगा यार हैं इनकी यार पिला के इन बच्चों को बंद करो भाई, जवान छोटे बच्चे बॉर्डर को पिला देगी और छोड़ो। ये पी रहे हैं। पानी पी लो दूध। गेट खोलना है भैया, इनको हटाना और गेट खोलना। अब दिखा से पूरी लोकेशन ये पूरी ले लो।